Hello friends, good evening and welcome to another session of Tech Tablet Daily Dose with Varun Rao. In today's session, we would be looking at the Ramsar Convention and the sites of Ramsar Convention in India. Now, Ramsar Convention is signed in Iran in 1971, which is an international convention made on protecting wetlands. Right now in India there are some very important sites which have been recognized by Ramsar Convention. So let's take a look at these sites and understand what their speciality is, as this is very important from the exam perspective, right? It is very important because you might have questions just about the names of the sites, or you might have some details about them as well, like which animal is endemic to which place, which site is in which place, which is older, which is largest, you know, questions like these. So let us take a look quickly at the Ramsar sites in India and what is their speciality, and with that let us also cover the different definitions that come across. So let us begin. The first site that is on our list is the Wooler Lake, which is in Jammu and Kashmir. Now this is very important for wintering, staging and breeding of birds. There's a lot of birds that flow here, that come here, you know, on migration, and this is one of the largest freshwater lakes in India. Rather, being one of the, it is also the largest freshwater lake in India, which has extensive marshes of, you know, floating vegetation. Here we have a lot of floating vegetation that is seen, and you have the water chestnut that is, you know, seen as a floating vegetation, right? And this provides a very important source of revenue for the state and also a fodder for livestock. अब इसमें क्या है दोस्तों, ये बहुत सारे बर्ड्स के लिए यूजफुल है. ये बर्ड्स जो माइग्रेटरी में आते हैं, ये बहुत सारे बर्ड्स आपको जो हैं वो रशिया से, जर्मनी से, यहाँ से फ्लो होते हुए आते हैं, और वो जो वहाँ से आते हैं यहाँ के, यहाँ पे कुछ दिनों के लिए माइग्रेट करते हैं और फिर यहाँ से कोई और जगह जाते हैं. इसके अलावा ये एक बहुत बड़ा फ्रेश वाटर लेक है, इंडिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है, और यहाँ पे जो वेजिटेशन है, मतलब जो खाने के लिए आता है, वो पूरा एकदम फ्लोटिंग टाइप है, पानी पे तैरते रहता है. एंड ये वेजिटेशन स्टेट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रेवेन्यू है. ओके, एंड इवन फॉर फॉर्डर फॉर लाइफ स्टॉक, मतलब जो गाय भैंस ये सब होते हैं इनके लिए भी चरने के लिए ये काफी काम आएगा. और ये रामसार साइट, इसको रिकॉग्नाइज किया गया 23 मार्च 1990 को. एंड देन ऑन सेकेंड वी हैव वेम्बनाड कोल वेटलैंड विच इज इन केरला. नाउ दिस इज द लार्जेस्ट लेक ऑफ केरला, द वेम्बनाड कोल, एंड इट इज स्पैनिंग अक्रॉस अलपुरा, कोटायम एंड एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट. It is very famous tourist center, like you know, we have Arna, as we have just seen, we have Alappuzha, we have Kumarakom, known for the house of boats, you know. So these are the different places that we have on the way of Vembanad Coal Wetland. And now this is below the sea level and it is very famous for exotic fishes. Here you have a lot of fishes that are seen, and you have a lot of paddy fields also that are grown here. And this was designated on 19 March 2002, and it has an area of 265 square kilometers, right? इसपे बहुत सारे आपको टूरिस्ट सेंटर्स भी हैं दोस्तों, जो अलपुरा है, कुमारकोम है, ये सब आपको बहुत अच्छे अच्छे टूरिस्ट सेंटर्स हैं. इसके अलावा ये केरला का लार्जेस्ट लेक है. एंड देन वी हैव अपर गंगा रिवर. अभी अपर गंगा रिवर जो है वो आता है ब्रिज घाट से लेके नरोड़ा तक, एंड दिस इज इन द पार्ट्स ऑफ उत्तर प्रदेश, आपको यूपी में देखने को मिलेगा दोस्तों. एंड दिस इज अ शैलो रिवर स्ट्रेच, मतलब ये बहुत डीप नहीं है गंगा का. ओके, और इसमें इंटरमिटेंट स्ट्रेचेस हैं ऑफ डीप वाटर पूल्स एंड रिजर्वॉयर अपस्ट्रीम फ्रॉम बैरेजेस. मतलब यहाँ पे आप देखेंगे तो पानी हर जगह एक ही आपको नहीं मिलेगा, काफी जगह आपको शैलो है, मतलब जहाँ पे डीप नहीं है, और कुछ जगह आपको थोड़ा बहुत डीप भी है. और यहाँ पे बहुत सारे प्लांट के स्पीशीज आते हैं जिसके मेडिसिनल वैल्यूज बहुत ज्यादा है, लाइक वी हैव यूकलिप्टस एंड वी हैव मेनी अदर प्लांट्स अवेलेबल, राइट. एंड देन ये जो एरिया है या ये जो साइट है, इसको 8 नवंबर 2005 में डेजिग्नेट किया गया, एंड दिस ऑल्सो हैज एन एरिया ऑफ 265 स्क्वायर किलोमीटर. देन वी हैव सोमोरेरी विच इज इन जम्मू एंड कश्मीर. ये जो है, दिस इज सेट टू रिप्रेजेंट द ओनली ब्रीडिंग ग्राउंड आउटसाइड ऑफ चाइना फॉर वन ऑफ द मोस्ट एंडेंजर्ड स्पीशीज ऑफ क्रेन, विच इज द ब्लैक नेक क्रेन. अगर आप कोई भी ब्लैक नेक क्रेन देखेंगे चाइना के अलावा, बस ये एक ही जगह है जहां पे वो आके ब्रीड करते हैं विंटर के टाइम पे. और यहाँ पे बार्ले फील्ड्स जो है उगाते हैं कॉर्जॉक में, दे आर डिस्क्राइब्ड एज द हाईएस्ट
कल्टिवेबल लैंड इन द वर्ल्ड। इससे ज्यादा ऊंचाई पे और कोई आपको फार्मिंग नहीं होता है, कॉर्जॉक, राइट? प्लीज रिमेंबर दीज फैक्ट्स, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, राइट? सो इट इज द बार्ली फील्ड एंड इट इज एट कॉर्जॉक and this is in Jammu and Kashmir and this is the highest cultivable land in the world and it is only breeding ground for the black neck crane and the bar headed geese that come to India and we also have a 400 year old Korzok monastery where a lot of tourists come and people of this monastery who stay close to this water do not use this water for their own पर्सनल पर्पसेस बिकॉज दे कंसिडर दिस टू बी सेक्रेड। यहाँ का पानी एकदम शुद्ध और पवित्र माना जाता है दोस्तों बुद्धिस्ट के लिए और इसलिए ये इसको अपने पर्सनल यूज जैसे नहाने वहाने के लिए नहीं यूज करते हैं। एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 19th August 2002 और इसका एरिया है 120 स्क्वेयर किलोमीटर। देन वी हैव सुरिनसार मानसार लेक्स, ये भी जम्मू कश्मीर में है और ये जो साइट है ये साइट्स के अंदर भी आता है और IUCN रेड लिस्ट में भी ये आता है और इसके अंदर जो है आपको काफ़ी IUCN रेड लिस्ट के एनिमल्स, आपको बर्ड्स पाए जाते हैं यहाँ पे, राइट? एंड दिस इज सोशली एंड कल्चरली वेरी इंपॉर्टेंट साइट बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे मंदिर हैं एंड ये भी माना जाता है कि ये जो महाभारत है, महाभारत का ओरिजिन यहीं कहीं से हुआ था, राइट? ये लेक्स जो हैं, ये लेक्स में इतने सारे फिशेस हैं, इसके बावजूद इन फिशेस को फिशिंग नहीं किया जाता बिकॉज ऑफ डिफरेंट रिलीजियस वैल्यूज, काफ़ी सारे धार्मिक वजहों के वजहें हैं इसके पीछे बिकॉज ऑफ विच यहाँ पे फिशिंग नहीं किया जाता इवन टिल डेट, राइट? एंड देन यहाँ पे लेकिन प्रॉब्लम्स आजकल बढ़ते जा रही हैं, सो ये साइट जो है ये थ्रेट में आ रहा है और इसके मेन थ्रेट जो है वो है एग्रीकल्चरल रन ऑफ। ये लोग जो नहाना वहाना स्टार्ट कर रहे हैं आजकल और बहुत सारे विजिटर्स आते हैं, कूड़ा कचरा फेंक देते हैं, सो इट बिकम्स मोर पोल्यूटेड। सो दीज आर द रीजंस बिकॉज ऑफ विच द सुरिनसार मानसार लेक्स आर फॉलिंग इनटू थ्रेट, राइट? एंड दिस वाज डेजिग्नेटेड ऑन 8th November 2005 विद एन एरिया ऑफ 3.65 स्क्वायर किलोमीटर। द नेक्स्ट इज सास्तम कोटा लेक। द सास्तम कोटा लेक इज इन केरला। Now, if you look at any extreme of India, आप अगर इंडिया के कोई भी कोने में देखो, right from कश्मीर और केरला और you talk of राजस्थान to the other corner, you have so many north east oriented states. आपको जितने भी corners हैं इंडिया के, they have such diverse beauties. आपको एकदम, आप केरला से लेके कश्मीर तक देखो, आप एकदम top to bottom देखोगे तो आपको बीच में जैसे भी हो बट यू हैव अ वेरी ब्यूटिफुल सीनरी और बायो जियोग्राफिकल सेटअप एट एवरी कॉर्नर ऑफ इंडिया। और डाइवर्सिटी भी ऐसा ही है, आपको ऊपर स्नो मिलेगा, नीचे पानी मिलेगा, लेफ्ट में आपको बहुत सारा डेजर्ट्स मिलेंगे एंड राइट साइड में आपको बहुत सारे फॉरेस्ट और मार्शी एरियाज मिलेंगे। सो दिस इज हाउ इंडिया इज सो डाइवर्स इवन इन टर्म्स ऑफ ज्योग्राफी। So let us now take a look at the Sastam Kota Lake. Now this is the largest freshwater lake in Kerala and it is situated in Kollam district. ठीक है, and then the lake is now depleting due to destruction of replenishing mechanism. मतलब यहाँ पे इसको activate या इसको ठीक करने के चक्कर में the lake is now depleting. ठीक है, and ये lake का नाम जो है this comes from the ancient Sastha temple located on its bank. मतलब यहाँ पे पहले एक सास्ता टेम्पल था विच इज इन एंशियंट टाइम्स और उसी का नाम से लेके ये सास्तम कोटा लेक बना, राइट? नाउ दिस इज सिचुएटेड लाइक 30 किलोमीटर्स फ्रॉम कोल्लम टाउन एंड इट कैन बी कॉल्ड एज द क्वीन ऑफ लेक्स, क्योंकि ये जो फ्रेश वाटर लेक है इसके चारों तरफ आपको हिल्स हैं तीन तरफ एंड वन साइड यू हैव द प्लेन। ठीक है, तो आपको इट इज अ पिक्चर परफेक्ट सीन, मतलब अगर आपको देखना है देन इससे ज्यादा ब्यूटीफुल चीज आपको इंडिया में देखने को शायद ही मिलेगा, राइट? सो व्हाट हैपेंस इज दिस एरिया इज सराउंडेड, एज यू आर एबल टू सी, प्लीज फॉलो माय माउस, एज यू आर एबल टू सी हियर वी हैव वन कॉर्नर बट देन द एंटायर एरिया इज सराउंडेड बाय हिल्स ऑन एवरी साइड, सो दैट इज द रीजन व्हाई इट इज डेजिग्नेटेड एज क्वीन ऑफ लेक्स। देन वी हैव द सांभर लेक इन राजस्थान। नाउ दिस इज द इंडियाज लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक। ठीक है, और सांभर जो है इट इज अ रामसार साइट बिकॉज इट इज अ वेटलैंड एंड दिस इज अ वेरी की वेटलैंड फॉर विंटरिंग एरिया, ड्यूरिंग विंटरिंग एरिया फॉर फ्लैमिंगोस एंड अदर बर्ड दैट माइग्रेट फ्रॉम नॉर्थ एशिया।
आप यहाँ पे राइट साइड के पिक्चर में आप फोटोज जो फोटो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेसर फ्लैमिंगो, ग्रेटर फ्लैमिंगो, आपको कितने तरीके के फ्लैमिंगोज आते हैं, स्टिल्ट आते हैं, सैंड पाइपर्स आते हैं. सो यू हैव सो मेनी वैरायटीज ऑफ बर्ड दैट फ्लो और माइग्रेट फ्रॉम द नॉर्दर्न एशियन कॉन्टिनेंट, राइट. एंड देन यू ऑल्सो हैव अ लॉट ऑफ अदर वाइल्ड लाइफ. एंड यहाँ पे आपको नीलगाय डियर भी बहुत ज्यादा पाया जाता है. एंड वी हैव लॉट ऑफ फॉक्सेस दैट वी हैव सी वी कैन सी हियर, राइट. एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 23rd March 1990 विद एन एरिया ऑफ 240 स्क्वेयर किलोमीटर्स. देन वी हैव द रुद्रसागर लेक विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज रुदिजाला एंड इट इज लोकेटेड इन द मेघालय, इन मेघालय विच इज इन त्रिपुरा, राइट. Now the ownership and legal status of the lake and inhabitants around the lake are not defined. मतलब ये इसका legal status क्या है और ये lake के ownership के बारे में कहीं कुछ defined नहीं है. और यहाँ पे सबसे बड़ा problem जो हो रहा है वो है soil erosion हो रहा है, ठीक है. And इसके वजह से ये area जो है वो decrease होते जा रहा है और इसका depth भी decrease होते जा रहा है, ठीक है. एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड इन 22nd March 2002 एंड दिस हैज एन एरिया ऑफ 13.65 स्क्वायर किलोमीटर. रोपाड़ वेटलैंड विच इज इन पंजाब. नाउ दिस इज वन मैनमेड वेटलैंड ऑफ लेक एंड अ रिवर फॉर्म्ड बाय द 1952 कंस्ट्रक्शन ऑफ बैरेज फॉर डाइवर्शन ऑफ वाटर फ्रॉम सतलेज रिवर फॉर ड्रिंकिंग एंड इरीगेशन पर्पज. मतलब इसका मतलब बहुत सिंपल है दोस्तों. मतलब जो ये सतलेज था उसमें 1952 के टाइम पे एक कंस्ट्रक्शन किया गया था, एक बैरेज उस पर. और वो बैरेज इसलिए बनाया गया था बिकॉज वहाँ के लोगों को पीने के लिए और खेती बाड़ी के लिए उनको पानी मिल जाए, राइट. एंड हियर वी हैव अ लॉट ऑफ लोकल फिशरीज हैपनिंग. इसके अलावा यहाँ पे वीट, राइस, शुगर केन, सॉर्गम, ये सब भी यहाँ पे उगाए जाते हैं. एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 22nd January 2002 एंड हैज एन एरिया ऑफ 13.65 किलोमीटर्स. Then we have the Renuka Lake in Himachal. Now this is one of the sacred or religious lakes and this is named after the mother of Hindu sage Parashuram. मतलब ये जो है परशुराम के माँ के नाम दिया गया यहाँ पे. और यहाँ पे हजारों pilgrimages आते हैं every year. यहाँ पे बहुत सारे भक्त आते हैं. और ये जो है this is managed by Shimla Forest Department. ये हिमाचल में है और ये शिमला का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मैनेज करता है. एंड ये जो है ये एक नेचुरल वेटलैंड है और यहाँ पे फ्रेश वाटर स्प्रिंग होते रहता है, राइट. एंड दिस इज अ कार्स्ट फॉर्मेशन. कार्स्ट फॉर्मेशन मतलब जहाँ पे आपको जो स्टोन है और वरना जो सरफेस है इट इज फॉर्म्ड बाय द सॉल्यूबल रॉक्स लाइक लाइमस्टोन एंड यू नो स्टोन्स लाइक दिस. नाउ दिस इज अ कार्स्ट फॉर्मेशन एंड हियर यू हैव स्प्रिंग्स ऑफ फ्रेश वाटर एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 8th November 2005 विद एन एरिया ऑफ 0.2 स्क्वायर किलोमीटर. द नेक्स्ट इज पोंग डैम लेक इन हिमाचल. दिस इज एक्चुअली अ वाटर स्टोरेज रिजर्वायर विच इज क्रिएटेड इन 1975 ऑन ब्यास रिवर. नाउ वी हैव टू रिमेंबर द नेम ऑफ द रिवर्स माई डियर फ्रेंड विच आर एसोसिएटेड विद द स्पेसिफिक लेक्स. इफ यू लुक एट द रेणुका लेक देन द रेणुका लेक इज यू नो अ नेचुरल फ्रेश वाटर विद यू नो कार्स एंड यू नो ऑल दीज काइंड ऑफ पॉइंट्स आर वेरी माइनर बट हैव टू बी रिमेंबर्ड, राइट. एंड देन हियर ऑन नेक्स्ट वी हैव पोंग डैम. नाउ दिस पोंग डैम इज कार्व्ड आउट ऑफ Bias River and this Bias River is flowing from the foothills of Himalayas, okay, on the northern edge of Indo-Gangetic Plain. And here we have more than 220 bird species that have been flowing or you know flying here every year because of migration, right. And the management strategies have now shifted away from law enforcement and used restrictions towards more participatory approaches and community awareness. So right now this area is currently very well suited for all the community based ecotourism tourism, right. And this Pong Dam Lake is in Himachal and it was designated on 19th August 2002 and has an area of 156 square kilometers. The next is Point Kalmer Wildlife and Bird Sanctuary which is in Tamil Nadu, right. Now this is in the southernmost point of India along the Park Strait, right, where it meets the Bay of Bengal. ये एकदम
हमारे देश के कोने में है, पार्क स्ट्रेट के आसपास, ठीक है, जहाँ पे ये बे ऑफ बंगाल से मिलता है. एंड दिस सेंचुरी वॉज क्रिएटेड इन 1967 फॉर कंजर्वेशन ऑफ ब्लैक बक एंटीलोप. ब्लैक बक एंटीलोप के कंजर्वेशन के लिए किया गया था. एंड दिस इज वन ऑफ द लास्ट ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट. यहाँ पे स्पून बिल्ड सैंडपाइपर और ग्रेट फ्लैमिंगोस आते हैं. एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 19th August 2002 एंड इट हैज एन एरिया ऑफ 385 square kilometers. अभी इतने सारे नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज आके चले गए, लेट अस जस्ट सी द डिफरेंस बिटवीन नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी. नाउ नेशनल पार्क इज दैट एरिया विच हैज नो राइट, मतलब वहां पे कोई एक्टिविटी नहीं हो सकता है, नो एक्टिविटी एट ऑल. बट इन वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी सर्टेन एक्टिविटीज आर अलाउड. नेशनल पार्क में यू कैन नॉट हैव ग्रेजिंग, मतलब ये जो गाय भैंस बकरी ये सब लेके जाते हैं ये सब यहाँ पे नहीं हो सकता. बट इन अ वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी द चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन may regulate if it is required, yeah, if it is not required he may stop it. Then in the national park, right, apart from a national park it requires the recommendation of the national board for wildlife. Lekin agar ek wildlife sanctuary chahiye then it requires the recommendation of the state board for wildlife. To national park ke liye aapko national board ka zaruri hai, lekin wildlife sanctuary ke liye aapko state board ka zaruri hai, right. And then next we have Nalsarovar Bird Sanctuary. Now this is in Gujarat and this is a natural freshwater lake and it is home to 210 species of birds. So basically आप जितने सारे ये रामसार वेटलैंड्स देख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा ecosystem में birds को support करता है, right? They have a very huge base for all the birds which migrate from different parts of the globe, right? And this is also a lifeline for Indian wild ass. Indian wild ass भी यहाँ पे काफी ज्यादा है नलसरोवर बर्ड सैंक्चुरी में जो गुजरात में है, राइट. एंड विलेजर्स हियर रिलाई हेविली ऑन दिस लेक नॉट ओनली फॉर फिशिंग बट ऑल्सो फॉर इरिगेशन एंड फॉर ड्रिंकिंग वाटर एज वेल. एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 24 September 2012 एंड हैज एन एरिया ऑफ 123 square kilometers. द नेक्स्ट इज लोकटाक लेक, दिस इज इन मणिपुर. नाउ दिस हैज अ कपल ऑफ स्पेशल क्वालिटीज. दिस इज द लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक इन नॉर्थ ईस्टर्न रीजन ऑफ द कंट्री. पॉइंट नंबर वन, it is very famous for fundus. Fundus is nothing but a kind of vegetation, right, and it is also an organic matter and this is floating. ये जो है एकदम तैरते रहता है पानी के ऊपर. And this is the only floating national park in the world, okay, that is Kaibul Lamjhau which is seen in the Loktak lake. And this is the last refuge to Shanghai which is a variety of low antler deer. मतलब Shanghai जो एक low antler deer है ये उसके लिए ये area it is the last refuge. अगर यहाँ पे भी खत्म हो गए then they are in critical danger, right. Next and they have been designated on 23rd March 1990. Next is Kolleru Lake. ये आंध्र प्रदेश में है. This is a major tourist attraction for many people because we have a lot of birds that migrate here also. ये एकदम साउथ में है और ये साइबेरियन क्रेन आइबिस और पेंटेड स्टॉक्स यहाँ पे आते हैं. नाउ दिस लॉक लेक इज वेरी इंपॉर्टेंट एज यू हैव 20 मिलियन रेजिडेंट्स ऑफ एंड माइग्रेटरी बर्ड्स दैट कम हियर. और उसमें बहुत फेमस जो है वो है ग्रे एंड स्पॉट बिल्ड पेलिकन. ऑल दीज आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ बर्ड्स. आप चाहिए तो गूगल कर सकते हैं, यू विल फाइंड you know the photos and information about them. Now apart from this, this area also contains fertile islets called lankas. Lekin bahut sare lankas jo hain they have been submerged during floods. Yahan pe this area is very open to floods because of weather disturbances. Aapko jab bhi koi disturbance hota hai ya aapko koi you know geographical change aa jata hai, you always have areas like Tamil Nadu and Andhra Pradesh being affected. And this area that is Kolleru Lake has been designated with Ramsar Convention status on 19th August 2002 and has an area of 900 square kilometers. The next is Kanjli Wetland. Kanjli Wetland is a man-made wetland. Right now this is in Punjab. It subsumes the Kanjli Lake located in the Kapurthala district of Punjab. Now this is in the Kapurthala district. And this site fulfills थ्री क्राइटेरियाज. यहाँ पे एक्वाटिक है, मेसोफाइटिक है और टेरेस्ट्रियल है, मतलब जो पानी में है, पानी और जमीन पे है और जमीन पे है. एंड वी हैव फ्लोरा एंड फौना ऑल्सो, राइट. सो दिस इज अ बायोजियोग्राफिकल रीजन एंड दिस स्ट्रीम इज कंसिडर्ड टू बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टेट फ्रॉम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू बिकॉज इट इज एसोसिएटेड विद द फर्स्ट गुरु ऑफ सिख, दैट इज श्री गुरु नानक देव जी.
राइट यहाँ ये जो रिवर है या सॉरी ये जो लेक है आपको कांजली वेटलैंड, ये बहुत पवित्र माना जाता है बिकॉज यहाँ ये जो है ये लेक आपको श्री गुरु नानक देव जी से डायरेक्टली एसोसिएटेड है एंड दिस वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 1st October 1981. सो रिमेंबर दिस फैक्ट इन कपूरथला डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब, राइट, इट इज अ मैन मेड वेटलैंड एंड दिस इज एसोसिएटेड विद श्री गुरु नानक देव जी एंड इट वॉज डेजिग्नेटेड ऑन 1st October 1981 विद एन एरिया ऑफ 28 square kilometers. द नेक्स्ट इज केवला देव नेशनल पार्क इन राजस्थान, राइट, इट हैज अ लॉट ऑफ complex kind of vegetation and breeding which happens here. यहाँ पे winter में आते हैं birds migrate करके. इसके अलावा यहाँ पे जो है आपको एक grass भी होता है which is Taspalum disticum. आप अभी इसका scientific नाम इसका क्या है आप Google में देख लीजिए. And because of this the ecology of this place has changed. मतलब ये जो grass है ये थोड़ा dangerous है, ये invasive growth बोलते हैं इसको. invasive मतलब ये बाकियों का growth कम कर देते हैं, राइट. सो ये घास के वजह से यहाँ पे काफी इफेक्ट हुआ है बट अदरवाइज यू नो साइंटिस्ट आर ऑलरेडी वर्किंग ऑन वेज टू वर्क और रिड्यूस द ग्रोथ ऑफ दिस इन्वेसिव स्पीसी, ठीक है. एंड यहाँ पे साइबेरियन क्रेन बहुत ज्यादा आते हैं. दिस इज इन राजस्थान. दिस हैज बीन डेजिग्नेटेड ऑन 1st October 1981 विथ एन एरिया ऑफ 30 kilometers. देन वी हैव द होकेरा वेटलैंड इन जम्मू एंड कश्मीर. This is located in the northwest Himalayas, ठीक है, जो पीर पंजल के आसपास. And this is the only site with remaining reed beds of Kashmir and the pathway of 68 waterfowl species. मतलब आपको 68 varieties of waterfowls हैं यहाँ पे जो आपको सिर्फ यहीं पे पाए जाते हैं. Okay. And apart from this, you have a lot of tourists who are going there nowadays. और यहाँ पे आजकल बहुत ज़्यादा exploitation हो रहा है and कूड़ा कचरा फेंक रहे हैं यहाँ पे वहाँ पे. So this area is gradually losing its importance. But then the government action is immediately, you know, giving help and aid to this and they are now on recovery. And this has been designated on 8th November 2005 and Hokera Wetland is in Jammu and Kashmir. Now, what is a wetland? According to Ramsar Convention, wetland is an area of marsh, fen, peatland or water, whether natural or artificial, permanent or temporary, even if the water is brackish or salt, if it is static or flowing, even if it is at low tide or high tide, but the low tide should not exceed 6 meters. राइट, इसका डेप्थ जो है वो 6 meters से ज्यादा नहीं होना चाहिए. नाउ दिस इज व्हाट अ वेटलैंड इज अकॉर्डिंग टू रामसार कन्वेंशन. एंड व्हाई आर दे इम्पॉर्टेंट? दे आर इम्पॉर्टेंट बिकॉज दे आर क्रैडल्स ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी. यहाँ पे बहुत ज्यादा बायोलॉजी होता है इसके अंदर. मतलब बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी लाइक प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमंस, एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन देम. इसके अलावा यहाँ पे बहुत ज्यादा बर्ड्स के माइग्रेशन होते हैं. ये बहुत ज्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट भी देते हैं काफी जगह पे और इसके काफी जगहों में रिलीजियस सिग्निफिकेंस भी बहुत ज्यादा है. जैसे हमने अभी देखा ये जो है दिस वॉज एसोसिएटेड विथ द पंजाब वन द कांजली वेटलैंड. दिस इज एसोसिएटेड विथ श्री गुरु नानक देव जी, राइट. अपार्ट फ्रॉम दिस वी हैव ऑल्सो सीन अ कपल ऑफ अदर वेटलैंड विच आर एसोसिएटेड विथ रेणुका, लाइक द रेणुका लेक विच वी हैव सीन इन हिमाचल. दैट इज ऑल्सो हैज or direct religious significance, right? So a wetland is nothing but it is any area which is waterlogged and has some vegetation and it supports life. Now this water can be artificial or man-made or natural and it can be shrubby or open kind of a wetland, right? Then we have the Harike wetland which is in Punjab. This is a shallow water reservoir with 13 islands. Yahan pe 13 islands hain and it is at the confluence of two rivers, all right. And then we have a dense vegetation which is floating type here of almost up to 70%, right. But then the management effectiveness assessment for the wetlands is being done and this is being done on a very high stretch nowadays. And here we have a lot of migration happening like the ducks, geese, swans, etc. during the winter period. And this was designated on 23rd March 1990 with an area of 41 square kilometers. Then we have the East Calcutta wetlands in West Bengal. This is world renowned as a model of multiple use of wetlands. Yahan pe ek hi wetland ko bahut zyada तरीकों में यूज किया जाता है, राइट. एंड दिस ऑल्सो फॉर्म्स एन अर्बन फैसिलिटी फॉर ट्रीटिंग द सिटी वेस्ट वाटर एंड यूटिलाइजिंग द ट्रीटेड वाटर फॉर पिसिकल्चर, एग्रीकल्चर एंड डिफरेंट अदर पर्पसेस, राइट. दिस वेटलैंड प्रोवाइड्स अबाउट 150 टन्स ऑफ
fresh vegetables every day. Yahan se 150 tons of fresh vegetables aate hain every day, right? So this is an example for the entire world as to how we can use one wetland in multiple ways. Now, this was designated on 19 March 2002 with an area of 125 square kilometers. Then we have the Dipor Bil in Assam. Now, this is in Shantipur in Guwahati. Right now, this is a permanent freshwater lake and in a former channel of Brahmaputra River. Okay, and this is to the south of main river, and this has been designated on with the Ramsar Convention title on 8 November 2005, right? And this is considered to be one of the largest bil matlab lake in Brahmaputra Valley of Lower Assam. Okay, and it is categorized as the representative of wetland type under Burma Monsoon Forest Biogeographic Region. Okay, matlab Burma Monsoon Forest Biogeographic Region ke hisab se ये जो है ये वेटलैंड टाइप के अंदर आता है और इसको 2005 नवंबर 8 को डिजाइनेट किया गया था और इसका एरिया जो है वो हाफ स्क्वायर किलोमीटर विच इज 0.5 स्क्वायर किलोमीटर है. देन वी हैव द चिलिका लेक. चिलिका लेक इज इन ओडिशा. दिस इज अ ब्रैकिश वाटर लेगून एंड दिस इज स्प्रेड ओवर सम डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ ओडिशा, राइट. और ये जो है ये दया रिवर के तट पे है एंड इट इज फ्लोइंग इनटू बे ऑफ बंगाल. और यहाँ पे बर्ड्स कैस्पियन सी से, लेक बाइकाल, अरल सी, मतलब यहाँ पे बर्ड्स जो है वो दुनिया भर से आते हैं आपको, एंड दे ले देयर एग्स हियर, मतलब वो यहाँ पे आते हैं, अंडे यहाँ पे देते हैं. एंड दे हैव ब्रीड्स लाइक ग्रे लेक गीज, पर्पल मोरहीन, जकाना, फ्लैमिंगोस, अर्ग्रेट्स, ग्रे एंड पर्पल हेरॉन्स बहुत ज्यादा आते हैं यहाँ पे. एंड दिस इज द होम टू द ओनली पॉपुलेशन ऑफ इरावदी डॉल्फिन. इरावदी डॉल्फिन जो है वो यहीं पे पाया जाता है इंडिया में, एंड एक्चुअली एक और जगह भी पाया जाता है, बट दिस इज वन ऑफ द टू प्लेसेस. और ये जो डॉल्फिन है ये एक्सट्रीमली क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आ रहा है, विच इज इरावदी डॉल्फिन. ये आजकल बहुत कम होते जा रहे हैं. देन वी हैव द चंद्रताल. ये हिमाचल प्रदेश में है. ये लाहौल स्पीति के पास सिचुएटेड है, हिमाचल में. दिस इज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटिफुल प्लेसेस टू विजिट इन इंडिया. इवन इन टर्म्स ऑफ पोल्यूशन इट इज वेरी लो. इट इज अ ट्रीट टू द आईज, राइट. एंड इसका नाम चंद्रताल जो है वो इसके शेप के ऊपर आता है. दिस इज इन द शेप ऑफ द क्रिसेंट शेप ऑफ ए मून, राइट. एकदम जो चंद्रमा के शेप में है इसका जो ओरिएंटेशन है. और इसको 8 नवंबर 2005 में डिजाइनेट किया गया था और इसका एरिया जो है वो 0.5 स्क्वायर किलोमीटर है. देन वी हैव द भोज वेटलैंड इन मध्य प्रदेश, एमपी. द भोज वेटलैंड कंसिस्ट ऑफ टू लेक्स, राइट. एंड दीज लेक्स आर, वन इज इन द सिटी ऑफ भोपाल विच इज भोजताल, एंड द अदर इज द लोअर लेक विच इज इन द वेस्ट ऑफ द सेंटर सिटी. और ये मैन मेड रिजर्वॉयर है, इसको याद रखिएगा. भोज वेटलैंड इज मैन मेड और यहाँ पे 20,000 बर्ड से ज्यादा एनुअली आते हैं. अपार्ट फ्रॉम दिस, दिस इज द सिटी सप्लाइंग 40% ऑफ पोर्टेबल वाटर फॉर द सिटी ऑफ एमपी, राइट. सॉरी फॉर दिस सिटी. एंड हियर यू हैव अ वेरी लार्जेस्ट बर्ड ऑफ इंडिया विच इज द सारस क्रेन. मतलब यहाँ से सारस क्रेन जो है विच इज द लार्जेस्ट बर्ड ऑफ इंडिया वो यहीं से जाता है. एंड दिस इज नोन फॉर इट्स साइज एंड इट्स मेजेस्टिक फ्लाइट एंड लाइफ टाइम पेयरिंग. ओके, मतलब ये इस बर्ड के खासियत है इस क्रेन के. बट अदरवाइज आपको इसमें जो फैक्ट्स याद रखना है, इसमें दो लेक्स हैं. वन इज द भोजताल विच इज द लोअर लेक, एंड देन यू हैव वन विच इज द lower, right, and one which is the upper, which is Bhojtal. And then the second fact is it is a man-made reservoir. The third is you have 20,000 birds flying here. The fourth is the upper lake which is there, it provides 40% of potable water. Then the last point is you have the Sarus crane, which is the largest bird of India, which is very famous in the Bhoj wetland. And this was designated in 19th August 2002 with an area of 32 square kilometers. Then we have Bhitarkanika mangroves. This mangrove is seen in Odisha. This is very famous as it acts as a carbon sink also for the complete Odisha state and the country. In 1975, this area with an area of 672 kilometers was declared as Bhitarkanika Wildlife Sanctuary, right? And Bhitarkanika mangroves were designated with the status of Ramsar Wetland
of international importance in 2002. This has an area of around 650 square kilometers and it is very famous for its saltwater crocodiles and Oliver Ridley sea turtles. ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं. Then we have the Ashtamudi wetland in Kerala. This is a natural backwater in Kollam district. This is also a treat to the eyes and a very good feel factor. This is one of the most famous tourist places in India and this is one of the place where you find the best fishes available, that is the karimeen of Kanjirakod Kayal, and this is exported throughout the globe as well, right? And then you have this place which has the highest tourism of the entire state because people across the globe come to have a view of the natural backwater available in Kollam district, and this was designated on 19th August 2002 with an area of 614 square kilometers. So I hope you have had a great learning session and enjoyed the session as well. Stay tuned and subscribe to this channel Tech Tablet Daily Dose for many more videos like these yet to be released and a lot of knowledge yet to be exchanged between us. Thank you, all the very best, and you have a great day.